अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? तो उम्मीद है कि बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो बस मैं जा रही हूँ वापस लाहौर और अभी चल रही हैं तैयारियाँ। तो दिल मेरा आज काफ़ी खफा है, बट ये है कि जाना तो है, बैक टू रूटीन। तो मैं कुछ शूट नहीं कर सकी एक्चुअली। मैं बहुत ज़्यादा उदास हो गई थी, बहुत खफा हो गई थी। और पता नहीं क्यों हम लड़कियों की लाइफ ऐसी ही है कि जब हस्बैंड के साथ होते हैं तो पेरेंट्स के लिए खफा होते हैं, पेरेंट्स के साथ होते हैं तो हस्बैंड के लिए खफा होते हैं। तो बस यही लाइफ है। काफ़ी ज़्यादा मैं उदास हो गई थी, बल्कि इनफैक्ट आई वाज क्राइंग। तो ज़िंदगी ऐसे ही चलती रहती है। अल्लाह ताला हर एक को अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे। तो आज बहुत ज़्यादा रश था, बहुत ज़्यादा, और टिकट्स अगेन नहीं मिल रही थी, ना ट्रेन की ना कुछ। लेकिन शुक्र है कि मैंने एफ़र्ट करके और टिकट्स जो हैं वो ले ली और बस अभी हम लोग बैठ गए हैं और रवाना है लाहौर की तरफ। दिल मेरा काफ़ी उदास हुआ था। हस्बैंड मेरा मूड अच्छा करने के लिए मूवीज़ और सॉन्ग्स वगैरह दिखा रहे थे। तो उदासी तो हो जाती है डेफिनेटली, बट इट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ। ठीक है, चलता रहता है। तो हम लोग हाफ वे डन करने के बाद रास्ते में रुके थे और इस्लामाबाद में ठंड बहुत ज़्यादा थी, बट ये है कि वहाँ पे फॉग नहीं होती है। और जैसे ही हमने हाफ वे डन किया तो यहाँ पे फॉग इतनी ज़्यादा स्टार्ट हो गई, और ये जगह पहाड़ों के बिल्कुल बीच में है, तो बहुत ज़्यादा ठंड भी थी और फॉग भी थी यहाँ पर। और इतना ज़्यादा रश था, हमें कोई उबर, कोई क्रीम, टैक्सी, ऑटो कुछ भी नहीं मिल रही थी। हम और हमारे साथ 2-3 फैमिलीज़ लाइन में बैठी हुई थी और तकरीबन 1 घंटा हम लोगों ने यहाँ पे वेट किया, कुछ भी नहीं मिला हमें। और एट द एंड हमने ट्रिपल क्या 4 टाइम्स मोर किराया देकर और हम लोग घर तक आए। तो बस उसके बाद खाना मैं बना कर लाई थी, मैंने खा लिया था रात को हम लोगों ने। और ये है अभी सुबह का टाइम, तो मैं हस्बैंड को लंच पैक करके दे रही हूँ। मैं बना कर लाई थी अपने लिए एक और सालन, 2-3 सालन बना कर लाई थी, और ये अम्मी ने बना कर दिया था, पालक बना कर दी थी। तो ये मैं हस्बैंड को दे रही हूँ और बैक टू रूटीन। तो अब हम लोग आ गए हैं दोनों अपने ब्रेकफास्ट पे। तो हम लोग आ गए हैं घर और हस्बैंड को मैंने भेज दिया है ऑफिस। और ये आप लोग देखें, हम लोग रात को बहुत लेट पहुंचे थे। आई थिंक 12-1 बज गए थे हमें घर पहुंचते ही, क्योंकि बहुत ज़्यादा रश था। और ये अब आप लोग देख लीजिए कि ये क्या हाल हुआ है। मैंने चीज़ें रात को इतनी थकी हुई थी कि बस मैंने हर चीज़, अपने बैग्स वगैरह सब कुछ ऐसे ही फेंक दिया था। तो ये मेरे बैग्स वगैरह का हाल है, ये सारे, ये देखें। तो अभी मेट को कॉल किया और उसके बाद ये मेरे 2-3 दिन इसी में लगेंगे। देखें जी क्या हाल हुआ है मेरी सारी चीज़ों का। और अभी बैग्स मैंने बस इतना ही खोले, हस्बैंड को कुछ चीज़ें निकाल के दी हैं ऑफिस जाने के लिए, बाकी सब कुछ इधर ही पड़ा है अभी। हस्बैंड को मैंने अभी नाश्ता बनाकर दे दिया, लंच भी दे दिया, सब कुछ दे दिया। और बस मैं अभी मैंने जो है गर्म पानी में एप्पल साइडर लिया था,
तो अभी मैं जो है वो अपना नाश्ता बनाऊंगी और अब मैं रूटीन पर आ गई हूँ। पराठे वगैरह बिल्कुल ख़त्म हो जाने हैं, तो जो मेरा अपना ब्रेकफास्ट होता है जो मैं करती हूँ, तो अब मैं वो अपना स्टार्ट करूँगी। पराठा हम लोग खाते हैं सिर्फ एक दिन संडे को या फिर सैटरडे संडे, इससे ज़्यादा हम लोग बिल्कुल नहीं खाते हैं। बट अब जो माशाल्लाह से जितने दिन खाए हैं तो उसको अब हम लोगों ने कवर भी करना है, तो इसलिए हम दोनों जो हैं वो अब दोबारा अपनी रूटीन पर आएंगे। तो ये हैं चीज़ें जो मैंने अभी बैग्स से निकाली हैं। दोनों जो बड़े वाले बैग्स थे वो तो मैंने अभी खाली किए हैं। ये पंजीरी जो मैं लेकर आई थी, और ये जो मैंने आपको गुल अहमद के दिखाए थे पिलो कवर्स के पैक मिलते हैं, 3 का पैक्स होता है, मतलब 3 सेट्स होते हैं, 6 उसमें होते हैं। तो ये अम्मी ने लिया था, बहुत ही प्यारा पीच कलर का था, तो मुझे ये अच्छा लगा, मैंने ले लिया। इसमें सही समझ नहीं आ रही बट बहुत प्यारा पिंक और पीच सा कलर है। और ये बेडशीट जी, ये मुझे अम्मी ने अभी गिफ्ट की है एक और बेडशीट्स। तो जो लोग कहते हैं कि बेडशीट्स मैं ज़्यादा चेंज नहीं करती, आप लोग देख लिया करें मेरे व्लॉग्स में, मैं हमेशा सेल में लेती हूँ, बल्कि हर ट्रिप पे अम्मी ज़रूर बेडशीट देती हैं। और ये बहुत प्यारे कलर है इसका, बहुत प्यारी है। और ये एक और शर्ट मैंने आपको नहीं दिखाई थी, खाड़ी से मैंने ली है, ये भी बहुत प्यारा पिंक कलर है और बहुत प्यारा है। अच्छा, उसके बाद ये बाकी वही चीज़ें मैं आपको सारी दिखा चुकी हूँ। प्राइजेज़ आप लोगों ने पूछी थी, वो मैं आप लोगों को अभी बताती हूँ। और ये सारी जो मैं ग्रीन वैली से लाई थी, बस बैग्स में मैंने उस वक्त पैक कर ली थी, तो अभी मैं देख रही थी। और ये ग्लव्स भी मैं अपने लिए लेकर आई थी $1 शॉप से। तो सिंपल ग्लव्स हैं जो बर्तन या कपड़े या इस तरह कुछ करते हुए पहन लेते हैं, ऐसा कुछ ख़ास इसमें नहीं है। बट मेरे थोड़े से ख़राब हो गए थे तो मैं नए लेके आई हूँ। और ये शर्ट भी मैंने आप लोगों को दिखाई थी। अच्छा, बहुत से आप लोगों ने मुझसे क्वेश्चन किया था, मुझे याद आ गया अभी रखते हुए चीज़ें, कि खाड़ी के ड्रेसेस की प्राइजेस बता दें। तो मैं आप लोगों को ये बताऊं कि ये जो 2 पीस थे, ये लाहौर में भी मैंने देखे हैं जिनवा मॉल में, और भी 1-2 जगहों पे, लिंक रोड की भी आउटलेट पे, और जो मैंने भी लिए हैं। तो मैं आपको प्राइजेस बता दूं कि जो ये 2 पीस हैं, 2 पीस थे 950 के, 1050 के और 1150 के। मतलब दुपट्टा कमीज़ भी और ट्राउज़र और जो शर्ट होती है वो भी इस तरह से। और ये जो मेरा ड्रेस है ये इसी तरह के सारे थे, तो काफ़ी सारे लिए थे मैंने, बिल बना था। एग्जैक्ट मुझे अभी इस तरह याद नहीं आ रहा, बट रेंज यही थी। तो अभी भी अगर आप लोग जाना चाहें तो लॉन के ड्रेसेस अवेलेबल हैं, आप लोग ले सकते हैं, जो लॉन के ड्रेसेस का पूछ रहे थे। और ये ड्रेस जो मैंने खदर में लिया था बहुत ही खूबसूरत था, 2 मैंने लिए थे, बहुत प्यारे हैं। उस वक्त तो मैंने खोल कर देखे नहीं थे, जब मैंने ये देखे तो इतने मुझे पसंद आए। और ये वाला तो बहुत ही प्यारा ड्रेस है, और सारा डिजिटल प्रिंट में इसमें जो है वो डिजिटल प्रिंटिंग की हुई है, बहुत प्यारा बना हुआ है। बॉर्डर भी बड़ा अच्छा है, गला भी, इसकी नेक लाइन भी बहुत प्यारी है। और ये मैं निशात का लेकर गई थी, तो ये मैंने पहना ही नहीं, मैं वैसे ही लेकर आ गई हूँ। और ये भी मैंने सेल में लिया था, प्राइस इसकी 2700 थी, बट डिस्काउंट में लिया था, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है। बट मैं आपको बता चुकी हूँ कि मैं सेल जब भी लगती है मैं जाती हूँ, मुझे जो ब्रांड अच्छा लगता है मैं ले आती हूँ। और ये भी मैंने खाड़ी से लिया था, आप लोगों ने मुझसे पूछा था इसका भी, तो मतलब यही रेंज थी, 950, 1050 और 1150, सबकी ऐसी ही रेंज थी। तो बस मुझे अच्छा लगा, इसमें कोई डिजिटल नहीं है, बट ये कलर मुझे बहुत अच्छा लगा। यहाँ पे इतना फील शायद अच्छा नहीं लग रहा, बट बहुत प्यारा इंक ब्लू सा कलर है, तो ये भी मैंने ले लिया। और कम्बिनेशन भी इसका काफ़ी मुझे अच्छा लगा था। और ये देखें जी, ये तो मुझे बहुत ही अच्छी लगी, सिल्क का सूट है, और जो शर्ट ये सिल्क की है ना, तो इतनी प्यारी इस पर डिजिटल प्रिंटिंग की हुई है। और इसके बाजू भी इस तरह से हैं, ये देखें आप, जो मैरून वाले हैं ये इसके बाजू हैं, और फ्रंट और बैक बिल्कुल डिफरेंट है, बट बहुत प्यारा बना हुआ है। तो इसलिए ये भी मुझे बहुत अच्छा लगा। और अभी फरवरी से शादियां स्टार्ट हो रही हैं काफ़ी सारी, तो ये मैं स्टिच कराऊंगी, मतलब नॉर्मल कैजुअल पहनने के लिए बड़ी अच्छी लगती हैं ये, तो ये मैं कराऊंगी। और ये देखें जी, कितना क्यूट कलर है इसका। तो ये मैंने $1 शॉप से लिया, और ये मेरे हस्बैंड कह रहे थे मरियम ये कलर मत लो, बट मुझे तो हर पिंक बहुत अच्छा लगता है। और हस्बैंड्स क्या समझें कि लड़कियों को पिंक कलर कितना अच्छा लगता है, तो इसमें और कलर भी थे, बट मुझे ये अच्छा लगा तो मैंने ले लिया। ठीक है, क्वालिटी नॉर्मल है, सही है, मुझे कलर अच्छा लगा, मैंने ले लिया।
और उसके अलावा बाकी चीज़ें मैंने आपको दिखा दी थी, ऑलमोस्ट हर चीज़ मैंने शेयर की थी आप लोगों के साथ। तो बस अभी मैं इन चीज़ों को सबको रखती हूँ और ज़ाहिर है पूरा वीक लगेगा, घर का बहुत ही बुरा हाल हुआ है, इतने जल्दी तो चीज़ें सेट नहीं होंगी। बट यह है कि पैकिंग मैंने सोचा कि मैं जल्दी से इन चीज़ों को अनपैक करूं और इनको तो रख लूँ ना, बैग्स तो देख देख के दिल को कुछ हो रहा होता है। तो बाकी जो शॉपर्स ये वो चीज़ें हैं तो ये समेट लूँगी, बट इनको मैं सबसे पहले भी रखती हूँ। और रात जब हम लोग पहुँचे तो आपको मैं दिखाती हूँ दूसरा रूम, कि वहाँ पे बस हमने चीज़ें इस तरह ही रख दी कि इतनी थकावट हो गई थी। आप यकीन करें कि इतना ज़्यादा रश था, इतना रश था कि हमें मोटरवे पे भी टाइम लगा, हमें वहाँ से आते हुए भी टाइम लगा, और हमें जो है वो मतलब एंटर होते हुए टोल प्लाज़ा इस्लामाबाद का भी और लाहौर का भी, वहाँ पे भी हमें घंटा लग गया। और आप ये देखें, मेरा कभी भी रूम इस तरह नहीं होता, मुझे बिल्कुल भी इस तरह की चीज़ें पसंद नहीं है, बिखरी हुई और फैली हुई। बट आप देखें कि हर चीज़ रात को वहीं पे रख दी थी और बहुत थक गए थे, हमें घर आते आते ही 1 बज गया था रात का। और ये मैंने कल पहना हुआ था, ये इतना क्यूट है, कैप मैंने पहनी हुई थी कल, बहुत अच्छी लग रही थी। तो चलें जी, इसको मैं यहीं पे एंड करती हूँ, घर के काम स्टार्ट करती हूँ। बहुत जल्दी आपसे इंशाल्लाह ताला फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।